हाय फ्रेंड्स, आज हम इस वीडियो में जानने वाले हैं नमक से जुड़े इंटरेस्टिंग फैक्ट। खाने का स्वाद बढ़ाने के लिए नमक बहुत काम आता है। आप नमक का इस्तेमाल तो रोजाना करते हैं, लेकिन नमक से जुड़ी कई ऐसी बातें शायद आप नहीं जानते। तो आज हम इस वीडियो में नमक से जुड़े कुछ ऐसे ही इंटरेस्टिंग फैक्ट के बारे में बात करने वाले हैं, जिसे आप सुनकर कहोगे क्या बात है। फैक्ट नंबर वन, सबसे ज्यादा नमक पैदा करने वाले देशों में भारत तीसरे स्थान पर आता है। भारत में 70% नमक समुद्र के पानी से, 28% नमक भूमिगत पानी से और बाकी का 2% नमक झीलों और नमक की चट्टानों से बनाया जाता है। फैक्ट नंबर टू, भारत को प्रतिवर्ष करीब 18 मिलियन टन नमक की जरूरत होती है, जबकि यह हर साल 24 मिलियन टन नमक का उत्पादन करता है। फैक्ट नंबर थ्री, भारत में उत्पादित कुल नमक का सिर्फ 35% हिस्सा ही खाने के लिए काम आता है। फैक्ट नंबर फोर, हिमाचल प्रदेश में स्थित मंडी भारत की एकमात्र सेंधा नमक की स्रोत है। फैक्ट नंबर फाइव, इंसान के शरीर की हर कोशिका में नमक पाया जाता है और हमारे शरीर में कुल करीब 250 ग्राम नमक होता है। फैक्ट नंबर सिक्स, नमक का ज्यादातर उत्पादन समुद्र से किया जाता है और इसी कारण वैज्ञानिक मानते हैं कि दुनिया में नमक कभी खत्म नहीं हो सकता है, क्योंकि समुद्र कभी खत्म नहीं होगा। फैक्ट नंबर सेवन, अमेरिका में 70% नमक सड़कों पर जमे बर्फ को पिघलाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, जबकि खाने के लिए सिर्फ 6% नमक ही इस्तेमाल किया जाता है। फैक्ट नंबर एट, दुनिया में सबसे पहले काला नमक भारत में भी बनाया गया था। फैक्ट नंबर नाइन, आजादी से पहले भारत में नमक की भारी कमी थी, लेकिन आज वर्तमान की बात करें तो भारत जापान, बांग्लादेश, इंडोनेशिया, दक्षिण कोरिया, उत्तर कोरिया, मलेशिया, संयुक्त अरब अमीरात, वियतनाम और कतार जैसे 20 देशों में 5 मिलियन नमक एक्सपोर्ट करता है। फैक्ट नंबर 10, हमारे शरीर में नमक की मात्रा ज्यादा होने से मौत भी हो सकती है। एक शोध के अनुसार अगर 100 किलो वजन वाला व्यक्ति अगर 100 ग्राम नमक सेवन भी कर लेता है तो उसकी मौत हो सकती है। आई होप गाइस कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा और आपकी नॉलेज में थोड़ा बहुत फर्क आया होगा। तो आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को शेयर करना मत भूलना। मिलते हैं अगली वीडियो में। थैंक यू, बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।